वेलकम गाइस। आज हम करने जा रहे हैं 30,000 का पीसी बिल्ड। सो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। गाइस आज हम यूज कर रहे हैं AMD का Ryzen 5 2400G। इसके अंदर हमें मिलता है Radeon RX Vega 11 ग्राफिक्स। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा APU है। एक्चुअल में CPU नहीं, ये APU ही है, आप हमारे पुराने वाले बिल्ड की तरह। और इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे ग्राफिक्स दिए गए हैं। हमें GPU कोर 11 दिए हैं इसमें। और ये AMD Ryzen जो है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी APUs निकालता है। इसकी जो G सीरीज़ होती है वो ग्राफिक सीरीज़ होती है एक्चुअल में। और आप इसको Amazon पे देख सकते हो। ये समथिंग 1200 का पड़ेगा आपको। और इसमें जो है आपको मिलेगा 4 CPU कोर, 8 थ्रेड, 11 GPU कोर। और इसका बेस क्लॉक है 3.6 गीगाहर्ट्ज़, मैक्स क्लॉक है 3.9 गीगाहर्ट्ज़। और ये काफ़ी ज़्यादा बेटर है। तो जी चलते हैं अपने नेक्स्ट यूनिट की तरफ, जो है हमारा मदरबोर्ड। हम इसमें यूज़ कर रहे हैं ASUS का Prime A320M के मदरबोर्ड। ये भी एक रोग सीरीज़ का मदरबोर्ड है। ये एक माइक्रो ATX का मदरबोर्ड है। इसमें 32,000 मेगाहर्ट्ज़ तक की रैम सपोर्ट होती है। और इसमें M.2 भी सपोर्ट है। मैंने आपसे कही थी मैं इस बार M.2 बिल्ड बनाऊंगा, तो इसलिए मैंने इस बार M.2 बिल्ड बनाया है। ये प्राइम फॉर कम्बर्ट है। ये काफ़ी ज़्यादा बेटर मदरबोर्ड है। और इसमें M.2 32 GB पर सेकेंड की स्पीड का आपको ये दावा करते हैं कि 32 Mbps तक की स्पीड आएगी इसमें। तो अब इसमें जो है इसमें एक HDMI पोर्ट, एक VGA पोर्ट, 2 USB 3.0 पोर्ट, 2 USB 2.0 पोर्ट मिलता है आपको। इसमें LGA 1151 का सॉकेट मिलता है। इसमें आपको मेमोरी मिलती है। इसमें आपको DDR4 और इसमें USB पोर्ट जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छे दे दिए, क्योंकि इसमें 3.0 पोर्ट दे दिए आपको। और इसमें आपको एक VGA पोर्ट मिलता है। और ये कुछ 4140 रुपीज़ का मिल जाएगा आपको अमेज़ॉन पे। और ये काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग मदरबोर्ड है। और मैं इसको काफ़ी ज़्यादा कंसिडर करूँगा। कुछ सिमिलर है हमारे पुराने वाले मदरबोर्ड से ये, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा बेस्ट मदरबोर्ड है। और क्योंकि इसमें M.2 का सपोर्ट हमें मिल गया, सो ये काफ़ी ज़्यादा बेटर मदरबोर्ड है। आप इसमें कभी आपका यदि बजट बढ़ता है तो आप इसमें एक ग्राफिक कार्ड भी लगा सकते हो। और इसमें 32,000 मेगाहर्ट्ज़ तक की रैम सपोर्ट करता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी बात है। तो इसलिए मैंने इसको कंसिडर करा है। इसमें आगे फ्रंट स्लॉट भी 3.0 के दिए गए हैं। आप जब इसमें USB यूज़ करोगे, आप इसको कैबिनेट में लगाओगे, तो आगे के जो स्लॉट रहता है वो भी आप 3.0 यूज़ कर सकते हैं। इसमें फीचर दिया है। और ये एक AMD Ryzen के लिए ही एक्चुअली में ये बनाया गया था, AMD Ryzen जो हम अपना। तो अब बात आती है हमारे रैम की। हम इसमें यूज़ कर रहे हैं कॉर्सेयर की 16 GB की 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम। ये एक DDR4 रैम है। और ये हमारे बिल्ड के लिए काफ़ी ज़्यादा सुपीरियर, काफ़ी ज़्यादा क्लासी रैम है। और हमारे बिल्ड में काफ़ी ज़्यादा अच्छे परफॉर्मेंस देने वाली है ये। और ये जो है ये 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है। ये काफ़ी ज़्यादा हाई फ्रिक्वेंसी की रैम है। और ये 1.2 वोल्ट पे चल जाती है, तो आपको इसमें ज़्यादा पावर सप्लाई एक्सटर्नल या फिर उसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसमें जो एल्युमिनियम कवर दिया है, तो ये आपकी रैम को ज़्यादा हीट भी नहीं करेगा। और काफ़ी ज़्यादा बेटर रैम है। ये अलग अलग वेरिएंट्स में आती है। और इसमें हम 16 GB की एक ही स्लॉट मतलब घिरेगा। इसका फ़ायदा ये रहेगा, फ्यूचर प्रूफिंग रहेगी। आप इसमें आगे जा कर के इसमें आप 32 GB तक इंक्रीज़ कर सकते हो। आपको ये अमेज़ॉन पे काफ़ी सस्ती पड़ जाएगी। और ये काफ़ी ज़्यादा बेटर रैम है अपने बिल्ड के लिए। और जो ये रैम है मैं इसको आगे भी कंसिडर करूँगा, क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी रैम। और मे बी इसका प्राइस जब आप वीडियो देखें तो इंक्रीज़ हो गया हो, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये इस प्राइस पे ज़्यादा देर तक रहेगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बेटर रैम दे दी है इन लोगों ने। काफ़ी प्रीमियम सी रैम है ये। और ये वेजेंस की LPX सीरीज़ की रैम है कॉर्सेयर की। तो ये 16 GB की एक DDR4 रैम यूज़ हो रही है। 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है ये। और 6370 रुपीज़ की आपको समथिंग ये पड़ जाएगी ये। तो जी चलते हैं अपने नेक्स्ट यूनिट की तरफ, जो मैं यूज़ कर रहा हूँ हार्ड डिस्क है हमारी Seagate की न्यू बैराकूडा 1 TB की हार्ड डिस्क है ये।
और ये काफ़ी ज़्यादा बेटर हार्ड डिस्क है अपने प्राइस रेंज में। और ये अच्छा खासा आपको SSD से 30% लेस स्पीड देती है, काफ़ी अच्छी स्पीड है इसकी। सो ये काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट हार्ड डिस्क है, तो इसको मैंने इसीलिए अपने बिल्ड में रखा है। और ये सीगेट की ब्रैकुडा 1 TB हार्ड डिस्क है, इसमें 64 MB आपको कैश मिलता है, स्टोरेज मिलती है 1.0 TB की। ये आपको समथिंग 3500 या 400 के आपको पड़ जाएगी अमेजोन पर। सो नेक्स्ट बिल्ड की तरफ अपने बढ़ते हैं, अपने नेक्स्ट यूनिट की तरफ, जो है हमारा SSD XPG की SSD यूज़ कर रहे हैं हम इसमें यूज़ करेंगे अडाटा की। ये जो अडाटा की मैन्युफैक्चर की XPG सीरीज़ की ये जो रैम है, सॉरी M.2 है, काफ़ी ज़्यादा बेटर M.2 है। इसमें आपको मिलती है 1800 की रीड और 12,000 की आपको इसमें मिलती है राइट स्पीड MB की आपको इसमें राइट स्पीड मिलती है। और इसको यूज़ करने के बाद आपका कोई भी गेम में लोडिंग नहीं होगी, काफ़ी ज़्यादा बेटर रैम है ये, सॉरी M.2 है ये SATA 6.0 पे सपोर्ट करती है। आपको 3000 समथिंग की पड़ेगी ये, 128 GB की यूज़ कर रहे हैं हम इसमें। सो अपने नेक्स्ट यूनिट की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा जो इस बार का नेक्स्ट यूनिट है ये होगा फ्रंटेक की तरफ से JIL का पावर सप्लाई है। ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया पावर सप्लाई है। इसमें आपको ATX 12V का पिन मिलता है, बाकी सारी स्पेसिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर हैं। सो ये 1100 का है और ये 800 वॉट का हमने यूज़ कर रहे हैं इसमें। आप इसमें फ्यूचर प्रूफिंग भी है इसमें। सो आप इसमें आगे जाकर के ग्राफिक कार्ड यूज़ करेंगे महंगे तो वो भी इसमें लग जाएंगे। सो अपने नेक्स्ट यूनिट की तरफ बढ़ते हैं। हम वही कैबिनेट, पुराना वाला कैबिनेट यूज़ करने वाले हैं इसमें। चिपट्रॉनिक्स का RGB मिड टावर गेमिंग कैबिनेट होगा ये। और ये जो कैबिनेट है ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इस प्राइस रेंज में हमारा तो 30,000 for 20,000 का बिल्ड था। ये जो दोनों बिल्ड है इसी मतलब इसी कैबिनेट में बनने वाले हैं, क्योंकि ये कैबिनेट काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, मुझे बहुत पसंद है कैबिनेट। आप कोई और भी देख सकते हैं, लेकिन ये सबसे ज़्यादा बेस्ट है। 5 kg का कैबिनेट है और सारी आपकी जो स्पेसिफिकेशन है आपके स्क्रीन पर है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।